हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आप देख रहे हैं हमारा मनी स्टूडियो टिप्स। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं कि जो हम साउंड चेक वगैरह बनाते हैं उसमें हम वाइब्रेशन किस तरीके से बनाते हैं, और साउंड चेक के लिए वाइब्रेशन किस तरीके से बनाते हैं और किक कैसे लगाते हैं और स्नेयर वगैरह कैसे लगाते हैं। तो आज हम आपको ये बताना सिखाएंगे, बनाना सिखा देंगे आज। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जिस भाई ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें, और लाइक करें और कमेंट करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों, आपको अपना FL स्टूडियो ओपन कर लेना है, जैसे हमने ओपन कर लिया है। और इसको करने के बाद में आपको आ जाना है अपने चैनल ट्रैक पर, कुछ इस तरीके से। और यहाँ पर हम पहले एक किक ले लेंगे। तो ये कुछ हमारी इस तरीके से किक है। ये इसको इसको हम थोड़ा ट्रिम कर लेते हैं, कुछ इस तरीके से हो गई ये। और तो हम एक पैटर्न बना लेते हैं पहले वाइब्रेशन का। तो यहाँ पे आएंगे पैटर्न पर और प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे, और हम एक VST ले लेंगे 3X के नाम से आती है ये FL स्टूडियो में होती है। इसको लेने के बाद में जो इसकी ये वॉल्यूम वगैरह इसको कम कर देंगे हम 0, और इसको भी 0। और फिर हम आएंगे इसके पियानो रोल पे, और यहाँ पर हम इसका पैटर्न डालेंगे। और दोस्तों, जो भी हमारी वीडियो देख रहे हैं वो कृपया ईयरफोन का यूज़ करें, क्योंकि जो वाइब्रेशन वगैरह हैं वो ईयरफोन वगैरह में ही सुनाई देती हैं। ऐसे अगर आप अपने मोबाइल पर ही देखेंगे तो आपको पता नहीं चलेगा। और जैसे कि हमने पैटर्न बना लिया है ये, और इसको हम यहाँ पर लेकर आ जाएंगे, ये कुछ इस तरीके से। और अब हमें एक उसके एक चीज़ और ले लेंगे इसके लिए। ये और इसको डिटेक्ट कर लेंगे फिट टू टेम्पो पे। और इसको थोड़ा एडजस्ट कर लेंगे। और थोड़ा सा जूम कर लेते हैं इसको, कुछ इस तरीके से। और अब हम इसको फिर से दोबारा बीट पर ले आएंगे। और इसको हम थोड़ा कट कर लेंगे ताकि ये हमारे पैटर्न में आ जाए अंदर, इस तरीके से कुछ इस तरीके से। और इसको लगा लेते हैं यहाँ पर, और इसके वॉल्यूम को थोड़ा हम कम कर लेंगे इस तरीके से। और इसको हम यहाँ पर लगाएंगे कुछ इस तरीके से, और इसको इसी तरह आगे पेस्ट कर देंगे। और जो हमारी किक है ये, इसको हम यहाँ पर, एक यहाँ पर और एक यहाँ पर। और चलिए हम दोस्तों इसको सुनते हैं अब।
तो दोस्तों जैसे कि आप सुन पा रहे होंगे कि थोड़ी ये जो वाइब्रेशन है हमारी जो किक की आवाज़ है, इसको हम ये थोड़ा यहाँ पर इसको आवाज़ ख़राब कर रही है इसकी। तो हम इसको पैटर्न को थोड़ा वॉल्यूम थोड़ा इस तरीके से कम करेंगे। जैसे कि यहाँ आ गए, हम आ जाने के बाद में इसके वॉल्यूम पर यहाँ पर क्लिक करेंगे, राइट क्लिक, और यहाँ से हम एक इसकी ऑटोमेशन क्लिप बना लेंगे कुछ इस तरीके से। और इसको हम जहाँ तक रखना है हम इसको यहाँ तक ही रखेंगे, इस तरीके से कुछ कट कर लेंगे। और इसको हम बाकी को डिलीट कर देंगे। और इसको हम यहाँ से लेके आ जाएंगे इस तरीके से कुछ। और यहाँ पर हम ले लेंगे 1/4 बीट पर, और इसको हम थोड़ा सा कुछ इस तरीके से डाउन कर देंगे ताकि ये हमारी जो किक है बिल्कुल सही बजे, कुछ इस तरीके से। और इसको चाहे तो हम हल्का सा लास्ट में डाउन कर सकते हैं ताकि ये वाइब्रेशन ऐसा लगे कि जैसे एकदम बजने के बाद एकदम धीरे धीरे डाउन हो रही है, इस तरीके से। और इसको हम आगे की तरफ भी इस तरीके से ही यहाँ से कॉपी करके और इसको इस तरीके से लगा देंगे। और चलिए दोस्तों अब इसको सुनते हैं। तो देखिए बिल्कुल परफेक्ट बज रही है। और इसमें जो हमारी वाइब्रेशन है इसमें थोड़ा इफेक्ट वगैरह लगा लेते हैं। इसको हम डालेंगे एक चैनल ट्रैक पर। और यहाँ जाने के बाद में हम एक सोंगुडाइजर के नाम से VST होती है, इसको ले लेंगे और इसको थोड़ा कम कर लेंगे और इसके वॉल्यूम को भी थोड़ा कम कर लेंगे। और चलिए दोस्तों इसको सुनते हैं। इसमें हम एक तो इफेक्ट वगैरह और लगा लेते हैं। ये कुछ इस तरीके से है ये सैंपल। इसको हम थोड़ा सा वॉल्यूम डाउन, और इसको हम किक के साथ लगाएंगे थोड़ा थोड़ा इस तरीके से और बजा कर देखते हैं। ये थोड़ा आवाज़ ज़्यादा दे रहा है तो इसको थोड़ा कम कर लेंगे आवाज़ को। और इसमें थोड़ा इफेक्ट लगा देंगे इसका रिवर्ब का, कुछ इस तरीके से। और इसकी बेस को हल्का सा दबा देंगे कुछ इस तरीके से। और अब सुनते हैं इसको। और इसमें हम रुक जा दो कौड़ी के शेर रुक जा दो कौड़ी के। जैसे कि हम डायलॉग लगा लेते हैं इसको एक तरीके से कुछ। और इसको हम यहाँ पे ले आएंगे और इसको थोड़ा ट्रिम कर लेंगे। और ट्रिम करने के बाद में हम इसको कुछ इस तरीके से यहाँ से थोड़ा
कट, और इसको सिंपल हम यहाँ से कॉपी करेंगे, और कॉपी करने के बाद में शिफ्ट से दबाकर इसको आगे ले आएंगे इस तरीके से कुछ यहाँ पर। और इसके लिए हम एक इफेक्ट लगा लेते हैं, डीजे। इसको डिटेक्ट करते हैं, और ये डिटेक्ट हो चुका है। इसको हम यहाँ पर लेकर आते हैं, कुछ इस तरीके से, और हम इसको यहाँ पर कट कर लेंगे कुछ इस तरीके से, और इसको हम कर देंगे इस तरीके से, और इसके वॉल्यूम को भी थोड़ा कम कर लेंगे, और एक इफेक्ट और लगा लेते हैं इसमें। ये कुछ इस तरीके से है। इसको वॉल्यूम थोड़ा डाउन, और इसको यहाँ पे कर दें कट कुछ इस तरीके से, और इसका जो आउटपुट है इसको थोड़ा कम कर दें ताकि ख़त्म हो तो ये ठीक लगे, कुछ इस तरीके से। और इसको अब सुनते हैं इसको। अरे रुक जा, 2 कौड़ी के शेर, अब आगे हम तो अब करेंगे हम तेरा ढेर। चल भाई ऑपरेटर बजा। और इसको हम थोड़ा को अपनी को ट्रैक पर ले जाकर थोड़ा इसमें इसको इस तरीके से कुछ इफेक्ट लगा लेंगे ताकि ये थोड़ी हार्ड सी हो जाए। और इसका थोड़ा वॉल्यूम डाउन। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से साउंड चेक वगैरह बनाए जाते हैं। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी, और लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। शुक्रिया दोस्तों।